कैसेट टाइप एयर कंडीशनर, यानी कैसेट टाइप एयर कंडीशनर कैसे काम करता है इसके बारे में लिखवा चुके हैं पहले से ही। अब ध्यान से सुनिए किस तरीके से ये कमरे को ठंडा करता है। तो इसमें आपका टोटल जो होता है एक इंडोर यूनिट और एक आउटडोर यूनिट। आउटडोर जो होता है कमरे के बाहर लगाया जाता है और इंडोर कमरे के अंदर लगाया, ठीक ना। और ये एक्चुअली छत के बीचों बीच लगाया, जैसे कि आपका होता है ना फैन लगता है कमरे के बिल्कुल बीचों बीच, ऐसे ही इसको लगाया जाता है कमरे के बीचों बीच। और फॉल सीलिंग के सिस्टम में लगाया जाता है। कहने का मतलब ये 4 स्टैंड पे ऊपर हैंग होता है। मैंने इंट्रोडक्शन जिस दिन दिया था इसका तो उसमें बता रखा हूँ किस तरीके से इसको लगाया जाता है ना। तो चलिए आगे हम देखते हैं किस तरीके से ये कमरे को ठंडा करेंगे। तो सबसे पहले हमारा आउटडोर यूनिट होता है, इसमें होता है हमारा कंप्रेसर, एक्यूमुलेटर, कंडेंसर और फिल्टर, ठीक ना। इसके अलावा इधर आपके लास्ट में होता है सक्शन वाल्व और डिस्चार्ज वाल्व। डिस्चार्ज वाल्व में डिस्चार्ज वाल्व निकले होते हैं, सक्शन वाल्व में सक्शन लाइन और चार्जिंग लाइन दोनों निकली होती है, ठीक ना। अभी करना क्या है, जब इंस्टॉल करते हैं तो हम एक पाइप के द्वारा इसका कनेक्शन करते हैं, यानी कि कूलिंग पाइप को जोड़ते हैं। दूसरी जिस पाइप से इसको जोड़ते हैं हम सक्शन पाइप कहते हैं, और जिस पाइप से मोटी, इसकी अपेक्षा ये पाइप मोटी होती है, ठीक ना। ये 1/2 की हो सकती है अथवा ये 1/16 की हो सकती है, ठीक ना। और इनकी साइजें बदलती रहती है, जैसी साइज उस हिसाब से पाइप को लेंगे और क्या करें कनेक्शन करेंगे। कहने का मतलब डिस्चार्ज की अपेक्षा सक्शन पाइप क्या होती है, मोटी होती है, ये याद रखिएगा। तो चलिए देखते हैं हम जब कंप्रेसर को ऑन करते हैं, जब सप्लाई देते हैं इसे ऑन करते हैं, तो इसमें क्या होती है हमारी जो गैस है एक्यूमुलेटर में स्टोर रहती है, ठीक ना। और ऊपर जो होती है गैस के रूप में होती है, बस नीचे किस रूप में होती है, लिक्विड के रूप में। और लिक्विड रूप में गैस को हमारा सिस्टम क्या करता है, कंप्रेसर खींचता है, खींचकर डिस्चार्ज लाइन से क्या करता है, फेंकता है। जब डिस्चार्ज लाइन से गैस को फेंकता है तो ये गैस कंडेंसर में जाती है, कंडेंसर की पाइपों से घूमते हुए लास्ट में हमारे फिल्टर में आती है। फिल्टर में बाद कैपिलरी जाती है, जब कैपिलरी के पास जाती है इसका व्यास इतना कम होता है कि लिक्विड जा नहीं पाती है, क्योंकि बहुत ज्यादा कम होता है। जो पतली वाली सुई होती है वो इसके अंदर जा सकती है, समझ सकते हैं। ज्यादा व्यास कम होने की वजह से इधर गैस का फोर्स बढ़ने लगता है, जिससे गैस आपस में प्रेशराइज होती है, यानी कि उसका दबाव होता है। दबाव होने की वजह से कंडेंसर की जो पाइप है ये गर्म होती है। जब ये गर्म होती है तो लिक्विड रूपी जो गैस इसके अंदर, इसमें से क्या होती है, उष्मा उत्सर्जित होती है। उष्मा समझते हैं, तो कंडेंसर में जब उष्मा उत्सर्जित होती है तो इसकी वजह से हमारी लिक्विड गैस है उसमें से क्या निकलता है, वाष्प, ठीक ना। और वाष्प क्या होता है, इस पतली पाइप से आगे बढ़ जाता है, क्योंकि वाष्प का मतलब होता है हवा, है ना। जैसे आप खाना बनाते हैं, जब पानी गर्म होता है तो वाष्प निकलता है ना। वाष्प क्या होता है, वो बिल्कुल थोड़ी सी भी जगह मिलेगी उसमें भी क्या हो जाएगी, निकल जाएगी। तो सेम ऐसा कैपिलरी लाइन बिल्कुल पतली होने की वजह से भी जो हमारी वाष्प होती है इससे निकलती है। वाष्प निकल कर इस पाइप से होते हुए किसमें जाती है, कूलिंग कॉइल में। अब कूलिंग कॉइल का व्यास मोटा होने की वजह से जो वाष्प होता है इसमें आकर पूरा इसके आकार को ग्रहण करता है और इसी में आकर संघनित होता है, ठीक ना। जब वाष्प को हम किसी आवरण से रोकते हैं तो वो वापस उस पर टिक करके होता है, संघनित होता है। जैसे हम किसी पतीली से वाष्प निकाल रहे हैं, उसमें पानी में खूब खौलाएं तो उससे निकलेगी वाष्प, और ऊपर क्या करते हैं ढक्कन लगा दें, तो क्या बनेगा वहाँ पे, पानी बनेगा, क्योंकि वहाँ वाष्प क्या होगा, संघनित होगा। तो सेम ऐसा ही कुछ होता है, यहाँ पतली कैपिलरी है लेकिन इसमें तो आपका संघनित नहीं होता, लेकिन जब मोटे में आता है तो यहाँ पे गैस का जो फोर्स होता है वो बिल्कुल स्लो हो जाता है, और वो लिक्विड रूपी गैस, वाष्प रूपी गैस क्या होती है, लिक्विड में परिवर्तित होने लगती है, जिससे कूलिंग कॉइल की पाइपें बिल्कुल ठंडी होने लगती है। जब ये ठंडी होती है तो ये हमारी गैस इस तरीके से इस पाइपों में से घूमती है, और घूमने के बाद इस पाइप से होते, देखिए इसी तरीके से यहाँ इस पाइप में जाएगी, इस पाइप से घूमकर ये ऐसे होते हुए यहाँ से ऐसे होते हुए फिर क्या होगी, इसमें आएगी, इसमें से घूमते हुए फिर क्या होगी, इधर आएगी, ठीक ना। और ऐसे आएगी, आने के बाद ये पाइप में ऐसे गैस हमारी घूमेगी और घूमते हुए पूरा कूलिंग कॉइल की पाइपों को ठंडा करते हुए लास्टली ऐसे होते हुए वापस सक्शन लाइन से होते हुए फिर इस सक्शन वाल्व से होते हुए कहाँ आ जाएगी, एक्यूमुलेटर में आ जाती है। एक्यूमुलेटर में आकर फिर से गैस क्या हो लगती है, यहाँ पर स्टोर होती है और लिक्विड पूर्ण रूप से बदल जाती है। तो जितना लिक्विड बदलता है उतना फिर से खींचता है और फिर से डिस्चार्ज करता है। ये निरंतर क्या होता रहता है, चलता रहता है। इस क्रिया के दौरान हमारा कंडेंसर गर्म होता है और कूलिंग कॉइल ठंडा होता है, ठीक ना। अब जब कंडेंसर गर्म होता है तो इसके पीछे लगाता है कंडेंसर फैन, जो क्या करता है, वायुमंडलीय हवा को तेजी के साथ खींचकर इसके ऊपर फेंकता है। जब फेंकता है तो इसके अंदर की जो उष्मा होती है वो क्या होती है, बाहर निकलती है। इसके ऊपर स्पॉन लगा होता है एल्युमिनियम का, जिससे उष्मा काफी मात्रा में उत्सर्जित रहती है, और जब उसमें हमारा फैन, कंडेंसर फैन जब हवा फेंकता है तो टोटल जो उष्मा उत्सर्जित होती है क्या हो जाती है, बाहर आ जाती है। ठीक है, रेडिएटर देख
हो गाड़ी में, स्टॉल लगा होता है ना, स्टॉल इसलिए लगाया ताकि जो उसका है वो काफी मात्रा में उत्सर्जित हो जाए, ठीक ना, जिससे ऑटोमेटिक जो गर्मी उसमें जब जैसे हवा पड़े वो पूरी गर्मी क्या हो जाए, बाहर आ जाए। इसके लिए स्टॉल से ढका जाता है। इसके बाद जब हमारी कूलिंग कॉइल ठंडा होती है, जब यहाँ गर्म होगा तो वाष्प बदलेगा, जब इसमें जाएगा समय तो ये ठंडा भी होगा। ये जितना ही गर्म होता है उसके अपेक्षा उतना ही ये ठंडा होती है, ठीक ना। जब ये ठंडा होती है तो क्या करती है, ठंडी कूलिंग कॉइल, ठीक ना, जो आपका कूलिंग कॉइल बिल्कुल जब ठंडा रहता है तो हमारा ब्लोअर फैन ये जब गोल गोल चलता है तो क्या करता है, कमरे की हवा को कूलिंग कॉइल के चारों तरफ से क्या करता है, गुजारता है। जब कूलिंग कॉइल से गुजारता है तो हवा जब ऐसे होके जाती है, हमारे कमरे की गर्म हवा इससे क्रॉस करती है तो हवा क्या जाती है, बिल्कुल ठंडी आती है। हवा के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो बिल्कुल कोल्ड हो जाते हैं। अब ठंडी हवा को ये खींच करें, गर्म हवा जब खींचती है तो हवा ठंडी हो जाती है, अब ठंडी हवा को वापस ये कमरे में छोड़ देता है, ठीक ना। तो इस तरह के जो कमरा होता है वो क्या होता है, बिल्कुल ठंडा हो जाता है। यानी कि इसका निरंतर कमरे की हवा को खींचना, वापस कमरे में छोड़ देना, फिर उसी हवा को खींचना, फिर कमरे में छोड़ना, ये क्रिया तब तक चलती है जब तक कि सेट की कूलिंग हो न जाए। सेट की कूलिंग होने के बाद इसमें जो आपका थर्मोस्टेट होता है वो सिस्टम क्या रहता है, बंद कर देता है। अब कमरा बिल्कुल ठंडा कैसे हो जाता है, क्योंकि आप सबको पता होगा जिस कमरे में एसी लगाई जाती है उस कमरे के खिड़की दरवाजे सब क्या कहते हैं, बंद कर दिए जाते हैं। वो इसलिए किए जाते हैं क्योंकि अगर बंद ना करेंगे तो बाहरी हवा आएगी और बाहरी हवा के साथ में उष्मा भी आएगी। जब उष्मा आएगी तो ये हमारा काम नहीं कर पाएगा, इसलिए मैं क्या, ताकि एक ही हवा का बार बार घुमाव हो। तो एक बार हवा जाएगी, घूम कर ठंडी होकर बाहर कमरे में डिले होगी, कुछ तो ठंडी हुई, फिर उसी हवा खींचेगा, फिर कमरे में छोड़ेगा ठंडा करके, तो फिर कुछ और ठंडा होगी। बार बार एक ही हवा का सर्कुलेशन कराने की वजह से एक समय बाद बिल्कुल हवा जो होती है वो ठंडी हो जाती है, जिससे हमारा कमरा भी क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है। इसलिए जो एसी होती है वो काम करती है। कई क्वेश्चन पूछते हैं ये लोग कि जिस कमरे में एसी लगाई जाए तो उस कमरे के खिड़की दरवाजे क्यों बंद कर दिए जाते हैं, तो रीजन यही होता है। इसके अलावा जिस कमरे में एसी लगाई जाती है उस कमरे की दीवारों को अच्छे से पेंट किया होना चाहिए। इसके अलावा उसमें कोई ऐसी पदार्थ है जो उसमें क्या करते हैं, जो कूलिंग को सेंस करते हैं, यानी कूलिंग को शोषित करते हैं, ऐसा पदार्थ उसके अंदर नहीं होना चाहिए। जैसे हीटिंग एलिमेंट्स नहीं होने चाहिए। जिस कमरे में आपका एसी लगता है उस कमरे में प्रकाश वाला बल्ब रहना चाहिए, जो 100 वाट का होता है, 200 वाट का, जो उष्मा उत्सर्जित करता है, ऐसी चीजें कमरे में नहीं होनी चाहिए। जिस कमरे में आप एसी लगाते हैं ये इंपॉर्टेंट है, जिससे कूलिंग प्रभावित नहीं होनी चाहिए, जिससे कमरा क्या हो, जल्दी ठंडा होगा। तो इस तरीके से पूरा जो हमारा कैसे कैसे होता है वो कमरे को ठंडा करता है। बस इतना सा इसमें था। सर कौन था वीडियो